हेलो, नमस्ते। मेरा नाम है अभिषेक और आज है हमारे पास एक क्लाइंट ऑर्डर विथ i5 12 जनरेशन CPU, MSI मदरबोर्ड, 16 GB ऑफ रैम एंड 512 GB ऑफ NVMe SSD। चैनल पे पहली बार आए तो मैं आपको हमारी वेबसाइट extratech.in के बारे में बता दूँ। यहाँ पे आपको सभी जनरेशन सेकेंड, फोर्थ, फिफ्थ, 8, 10, 12 के सिस्टम्स मिल जाएंगे और आप इन सिस्टम्स को अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कस्टमाइज भी कर सकते हैं। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। जल्द ही हमारी वेबसाइट के प्रोमो कोड्स रिलीज होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज के बिल्ड में हमारे पास है i5 12 जनरेशन प्रोसेसर विथ MSI मदरबोर्ड, 8+8 16 GB ऑफ रैम विथ 512 GB ऑफ M.2 NVMe SSD। साथ ही में है हमारे पास सिंगल्स की ओर से RGB फ्लो C2 कैबिनेट प्लस SMBS। चलिए आज का बिल्ड स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारा पीसी असेंबल हो गया, रेडी हो गया है। चलिए अब इसमें विंडोज़ इंस्टॉल करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमारे सिस्टम में विंडोज़ लोड हो गया है और सभी बेसिक सॉफ्टवेयर हमने लोड कर दिए हैं। जब भी आप हमारी वेबसाइट से सिस्टम परचेज करते हैं तो आपका एक GST इन्वॉइस रेडी होता है एंड सभी कंपोनेंट सीरियल नंबर वाइज एंड वारंटी डिटेल्स आपको उस इन्वॉइस पे मिलती है। ये सिस्टम हमारे क्लाइंट के पास जाने के लिए रेडी है। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। प्लीज़ सब्सक्राइब अवर चैनल एंड वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।